डूबता सूरज हमेशा उदास कर देता है। उदास हम अपनी सोच से होते हैं, वरना सोचो तो ये डूब कर कहीं और तलू होता है। हाँ, होता है किसी और के लिए। मेरा प्यार आज से पहले सिर्फ तुम्हारे लिए था, पर वाकई तुमने यही कहा है? मतलब अब प्यार नहीं रहा, बिल्कुल नहीं रहा? इस सूरज की तरह तुम्हारा प्यार भी डूब गया, कभी ना तुलू होने के लिए। तुमने जो कुछ किया उसके बाद मैं तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहता। तुम अब मेरी परी नहीं रही। ये सब कुछ मैंने तुम्हें बचाने के लिए किया है हमजा, तुम्हारे लिए किया है। मैं जानती थी कि असवंत को मारने का जनून तुम्हें चैन से बैठने नहीं देगा, और मैं ये नहीं चाहती थी कि उसको मारने के चक्कर में तुम उसका शिकार बन जाओ। तो हो जाने दिया होता शिकार, लेकिन यूं खुद को और मुझे रुसवा तो ना करते। जिस बात का सामना करते हुए मुझे तकलीफ होती है, तुमने तो उसका इश्तिहार ही बना डाला। नहीं, तो मेरी परी नहीं है, वरना इतना बड़ा कदम उठाने से पहले मुझसे बात जरूर करते। फिर मैं तो तुम्हें सरप्राइज देने तुम्हारे घर आया, तुम्हें लेने, लेकिन उल्टा तुमने मुझे ही सरप्राइज कर दिया। सब खत्म कर दिया अपने हाथों से। खैर, तुम्हें जो करना है तुम करो, मेरी तरफ से तुम्हें कोई रोक टोक नहीं, लेकिन मेरे लिए अब तुमसे ताल्लुक रखना मुमकिन नहीं। जिस परी को मैं चाहता था, उसकी तरफ उठने वाली हर मैली निगाह को मैं नोच डालता, उसकी तरफ उठने वाली हर उंगली को मैं तोड़ डालता, लेकिन तुमने तो खुद सबको अपनी तरफ उंगली उठाने का मौका दे दिया। सब लोग तुम्हारे किरदार पर कीचड़ उछालेंगे, ये मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। इसलिए मैंने फैसला कर लिया। कैसा फैसला? मैं लंदन जा रहा हूं हमेशा हमेशा के लिए। वहां मुझे कोई जानता नहीं है, पहचानता नहीं है। ये हमारी आखिरी मुलाकात, इसके बाद हम नहीं मिलेंगे। दूर जाने वाले क्या डिवोर्स पेपर्स मैं तुम्हें भिजवा दूंगा। मेरी वफा पे तुझको एतबार। और हमारा बेबी? हमारा सिर्फ तुम्हारा। प्यार ना रहा मेरी वफा पे तुझको एतबार ना रहा। यास तुम है ये क्या है बेबसी, जालिम बड़ी तेरी बेहसी। तुझे रोकने का ख्याल है पर जीने पे मलाल है।